भारतीय पिट्टा को भारत की विभिन्न भाषाओं में अलग अलग नामों से जाना जाता है, जैसे गुजराती में हरियो, बंगाली में बोरनाली, मलयालम में कवि और पंजाबी में नौरंगा। ये पक्षी आँखों के लिए एक सच्चा त्योहार है। इसके हरे ऊपरी हिस्से, नीली पूंछ, हल्के पीले निचले हिस्से, काली आँख की पट्टी, सफ़ेद गला और चमकीले लाल निचले पेट और वेंट के शानदार संयोजन का वर्णन करें। इस बात पर जोर दें कि कैसे ये रंग चमकते हैं, जिससे ये एक जीवित इंद्रधनुष बन जाता है। भोर और शाम के समय इनकी एक अजीब आदत होती है कि ये 1 या 2 बार आवाज़ निकालते हैं। अक्सर पड़ोसी पक्षी भी इसमें शामिल हो जाते हैं। यही कारण है कि इन्हें कभी कभी 6 o'clock बर्ड, 6 बजे वाली चिड़िया भी कहा जाता है।